तो देखो बात कुछ ऐसी है कि छोटे भाई ने कमेंट किया था कि छोटा ड्रोन मंगाओ जिसके साथ में कैमरा भी लगाओ, तो मैंने 3000 रुपये तक ये ड्रोन मंगवा दिया। फिर इसके साथ में आता है प्रॉपर्टी पेपर, एक आती है पिन जिसका आप ड्रोन को चार्ज कर सकते हैं, आगे की तरफ कैमरा और पिछवाड़े में पिन को डाल के चार्ज कर सकते हैं अपने चार्जिंग से। इसके साथ में आता है एक रिमोट जो काफ़ी अच्छा रिमोट है और इसके बटन आता है, उसको चालू करते हैं ना तो इसके पिछवाड़े में लाइट लगती है। फिर इसके साथ में एक रिमोट आता है, रिमोट के साथ में लगता है मोबाइल होल्डर, उसको ना पिछवाड़े में सेल डालते हैं। अगर आप प्यारे पारस से हो तो वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करोगे, आप पे मुझे पूरा विश्वास है। फिर इसके रिमोट के आगे पीछे बटन को दबाते हैं तो ये उड़ जाता है, उड़ने मतलब काफ़ी अच्छा उड़ता है, आप इसको मंगवा सकते हैं। लेकिन देखो अभी तो ये उपलब्ध नहीं है, लेकिन इसका एक दूसरा वर्जन उपलब्ध है, आप मंगवा सकते हैं।